मैं सैमसंग की ना ये लेटेस्ट S24 सीरीज चेकआउट कर रहा था एंड गेस व्हाट, एक्चुअली में बहुत सही है। पहली बात, S24 अल्ट्रा में टाइटेनियम आ गया है, बहुत इंप्रूव डिजाइन लैंग्वेज है। और इस बार सबसे बड़ी चीज AI है इन फोन्स में। फाइनली सर्कल टू सर्च मैंने ट्राई करा और सर्कल करने पे ना कुछ भी सर्च हो जाता है, अच्छा काम कर रहा है। इनफैक्ट टैप करके भी मैं कोई ऑब्जेक्ट सर्च कर सकता हूँ। लेकिन AI की मदद से इन्होंने इंटरप्रेटर बनाया है जो कि ट्रांसलेशन में बहुत हेल्प करता है। जब मैंने फीचर ट्राई करा तो रियल टाइम में ना इंग्लिश से हिंदी में कन्वर्ट हो रहा था। और ऑब्वियसली सैमसंग ने जनरेटिव AI दिया है, मतलब गैलरी में लिटरली मैं किसी भी ह्यूमन सब्जेक्ट को उठा के लेफ्ट राइट कर सकता हूं। और जो AI है वो नोट्स ऐप में भी आई है। अगर आप बहुत